हाँ, हमारा एज ए अंत्याक्षरी एक मेगा शो शुरू हो रहा है। सभी का आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन ज्ञानपीठ कोचिंग सेंटर में। तो हम हंसते खेलते किस प्रकार है हमारे जीके को पढ़ सकते हैं, और ये जो जीके का हमारे तनाव में और एकट्ठे तनाव लेकर के मस्तिष्क में आप जो जीके पढ़ते हो ना, प्लीज इसको हंसते हुए किस प्रकार अपन मनोरंजन के साथ में पढ़ सकते हैं। आइए आज हम शुरुआत करते हैं। क्या दीप से जलना न सीखो, दीप से मुस्कान सीखो, सूर्य से ढलना न सीखो, सूर्य से उत्थान सीखो, सोचना है हम स्वयं इस चित्र में अंकित है कहां, राह चलना ही नहीं सीखो, राह का खुद निर्माण सीखो। आइए अपन प्रथम क्वेश्चन जो राजस्थान माला से लिया गया है और हमारा ग्रेट इंडियन डेजर्ट का ज्यादातर भाग है। हाँ, राजस्थान के निम्न में से किस जिले से कर्क रेखा गुजरती है? हालांकि जिले के अनुसार एक जिला बता रखा है, लेकिन अपने दो दो ग्रुप में बना रखा है, और कौन से जिले के टच होती है, यहां स्पर्श करके निकलती है, यहां मध्य से गुजरती है, एक ही बात होगी। कौन बताएगा? हाँ, ब्लैक टी शर्ट में हमारी छोटी बहन बैठी है, उससे पूछिए सर क्या, हाँ खड़ी होकर बताएगी कौन सा होगा? बांसवाड़ा और डूंगरपुर। धन्यवाद, उनके लिए तालियां जोरदार। और उधर सर, उधर उधर उनको गिफ्ट दी जा रही है सर, उनको गिफ्ट दी जा रही है। हाँ, पेन लीजिए बेटा, खड़ा होकर के, एक क्वेश्चन आंसर का एक पेन होगा, लीजिए। धन्यवाद, एक बार जोरदार तालियां लौट के आएगी आपके खाते में। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन सर। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की पाकिस्तान से लगी सीमा की कुल लंबाई है, अर्थात राजस्थान की कितनी सीमा पाकिस्तान से लगती है, जिसे रेड क्लिफ कहते हैं? 1020 किलोमीटर, 1070 किलोमीटर, 1120 किलोमीटर, 1170 किलोमीटर। हाँ बहन जी, 1070 किलोमीटर, जोरदार तालियां। नेक्स्ट, अब हमारे भाइयों की बारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लूनी बेसिन नागौरी उच्च प्रदेश और घग्गर का मैदान किस भौतिक विभाग के उप क्षेत्र है? यानी दक्षिण पश्चिमी पठारी प्रदेश, दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश, उत्तर पश्चिमी शुष्क प्रदेश, पूर्वी मैदानी भाग। भाइयों में से कौन बताएगा? अभी आपने पढ़ा है, 4 प्रदेश पढ़े थे, लूनी बेसिन, नागौरी उच्च भूमि, शेखावटी प्रदेश, और चौथा अपन गोडवार प्रदेश पढ़ा था। कौन बताएगा? हाँ बहन जी, हाँ आप बताइए, भाइयों की बारी है। उत्तर पश्चिमी शुष्क प्रदेश, उत्तर पश्चिमी शुष्क प्रदेश। सर ने एक ऑप्शन अर्ध शुष्क प्रदेश का नहीं डाला है, जोरदार तालियां, बिल्कुल इनका राइट है। हाँ भाइयों की बारी, अगला क्वेश्चन भी। जैसलमेर एवं पोखरण के निकट बालूका स्तूप मुक्त प्रदेश की पलाया झीलों को स्थानीय भाषा में कहा जाता है। और हकीकत है कि मैं यही लास्ट बता रहा था, तब तक सर आ गए और अपना टॉपिक चेंज हो गया। और पालीवाल ब्राह्मणों ने बनाया है, ऑप्शन के अनुसार आपको दे देता हूं। बताइए, रन कहते हैं, खड़ीन कहते हैं, जोड़ कहते हैं, नाडा कहते हैं? भाइयों में से नहीं, ये नहीं बताओगे, खड़े होकर के बताओ किसने बोला? खड़े हुई है, जोरदार तालियां। खड़ीन, क्या राइट है खड़ीन? नेक्स्ट क्वेश्चन, लूनी नदी के बेसिन को कहा जाता है, लूनी नदी का, जो बहनों की बारी है, लूनी नदी का बेसिन कहा जाता है। हाँ, कॉर्नर में 90 डिग्री के कोण पे खड़े हुई है सर, उनको इनाम दीजिए और जोरदार तालियां। कभी महक की तरह हम गुल्लों से उड़ते हैं, कौन सा है? गोडवार क्षेत्र। कभी महक की तरह हम गुल्लों से उड़ते हैं, कभी धुएं की तरह पर्वतों से उड़ते हैं। ये कैंचियां उड़ने से हमें क्या खाक रोकेगी? हम परों से नहीं, हौसलों से उड़ा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, घग्गर नदी के पाट को कहते हैं, घग्गर नदी के पाट को कहते हैं? खड़े होकर के कहोगे, खड़े होकर के कहोगे। नाली, खाली, तली, सुगरा। हाँ बहन जी आप बताइए, क्या कहते हैं? घग्गर नदी के पाट को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? जोर से बोलोगे, कॉन्फिडेंस रखिए। नाली, जोरदार तालियां लौट के आएगी। राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा मध्य प्रदेश तथा गुजरात दोनों से लगती है,
वह है। राजस्थान का कौन सा जिला गुजरात और मध्य प्रदेश दोनों से लगता है? बांसवाड़ा, उदयपुर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर। हाँ बताइए। डूंगरपुर। जोरदार तालियां। अपनी क्लास का सबसे छोटा है। कौन सा है? डूंगरपुर? नहीं। हाँ ब्लैक। कौन सा है? आप बोलोगे नहीं जब तक सही उत्तर नहीं आता है ना। देखो मेरा दिमाग तो कहीं भी एब्सेंट भी हो सकता है, लेकिन आप बोलोगे नहीं, पेन चली जाएगी आप बोलोगे तो, और वो भी उसके खाते में। मुट्ठी में कुछ सपने लेकर भरकर जेबों में आशाएं, दिल में है अरमान यही कुछ कर जाएं, कुछ कर जाएं। कुछ करने के लिए आज हम इस ज्ञानपीठ कोचिंग के अंदर मौजूद है। राजस्थान राज्य का अक्षांशीय विस्तार है। ये जो स्टार लगा है उसको डिग्री पढ़ना है, और जो ये डैश लगा है इसको मिनट पढ़ना है। 23 डिग्री 3 दक्षिणी अक्षांश से 30 डिग्री 12 मिनट दक्षिणी अक्षांश, 23 डिग्री 3 उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री 12 उत्तरी अक्षांश, 23 डिग्री 3 उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री 12 दक्षिणी अक्षांश, 23 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री 12 मिनट 3 डिग्री दक्षिणी अक्षांश। कौन बताएगा? हाँ बहन जी। जोरदार तालियां। नदियां आएगी खेतों तक, फसलें कंचन हो जाएगी, आशाओं की सूखी डाली सुरभित मधुवन हो जाएगी, ग्रह नक्षत्र खिलौने होंगे, ऊंचे पर्वत बोने होंगे, अंतरिक्ष होगा भावों में, सूरज तक तैयारी होगी, और ये सदी ज्ञानपीठ की होगी, ये सदी ज्ञानपीठ की होगी। जोरदार तालियां अगले क्वेश्चन के लिए। अरावली पर्वतमाला किस प्राचीन भूखंड का अवशेष है? अरावली पर्वतमाला किस प्राचीन भूखंड का अवशेष है? आप येलो सही बता रहा है। अरावली पर्वतमाला गोंडवाना लैंड का भाग है, सही बता रहा है। जोरदार तालियां। राज्य की सर्वोच्च पर्वत चोटी गुरु शिखर 1722 मीटर के निकट कौन सा पठार स्थित है? बोराट का पठार, उड़िया का पठार, मालवा का पठार, भीम का पठार? हाँ आप बताइए। नो। हाँ बहन जी आप बताइए। उड़िया का पठार। जोरदार तालियां। उड़िया का पठार राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है। दूसरा, निम्न में से कौन सी विशेषता थार के मरुस्थल की नहीं है? विश्व में देखो थार के मरुस्थल की कुछ विशेषता है, ठीक है, उनमें से कौन सी नहीं है? विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला मरुस्थल है, विश्व का सबसे छोटा मरुस्थल है, भारत का एकमात्र उष्ण मरुस्थल है, जैव विविधता की प्रचुरता है। कौन बता? नहीं, डिस्कस नहीं करोगे, केवल मैंने कहा ना दुनिया बड़ी स्वार्थी है और अपना कोई नहीं है। अपना सुधार संसार की सबसे बड़ी सेवा है, यह मान के क्वेश्चन का आंसर बताना है, अपना सुधार करना है, पड़ोसी को धनवान नहीं बनाना है। हाँ कैप मोदे खड़ा होकर के बताओ, कॉन्फिडेंस से बताओ। देखो प्रधानमंत्री उन बेटियों की बात सुनते हैं या नहीं सुनते हैं? मैं आपकी बात सुनूंगा और जोर से बताना है, ठीक है? कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा मरुस्थल है, ये नहीं है। देखो विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व यहां है, और भारत का एकमात्र उष्ण मरुस्थल है, और जैव विविधता की प्रचुरता विश्व में सबसे ज्यादा है, लेकिन ये विश्व का कौन सा है? तीसरा बड़ा मरुस्थल है, छोटा नहीं है। आगे नेक्स्ट सर। देख रही है तुम में दुनिया उजियारे विश्वास को, देख रही है तुम में दुनिया उजियारे विश्वास को, एक एक दिन दिव्य बनाकर तोपा दो इतिहास को, नई रोशनी की तहरीरें लिख डालो आकाश में, उठो बांध लो सारा सूरज अपने बाहों पास में। ये मेहनत का परिश्रम भाग्य की जननी है, उस आधार पे ही क्वेश्चन बताएगा। जिसने परिश्रम किया है वो अपने भाग्य खोलेगा, वो भाग्य का दरवाजा खोलेगा। भारत के कुल क्षेत्रफल का राजस्थान द्वारा आच्छादित प्रदेश है। कितना प्रदेश राजस्थान घेरता है? 9.45%, 10.41%, 11.54%, 10.55%। ये जो ग्रीन बेंच जी बीच में बैठे हैं सेकंड लाइन में, हाँ 10 जोरदार तालियां लौट के आएगी आपके खाते के अंदर, जोरदार तालियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान पृथ्वी के किस क्षेत्र में स्थित है? राजस्थान
पृथ्वी के किस क्षेत्र में स्थित है? देखो हमारे बहनों के हाथ ज्यादा उठ रहे हैं, तो मेरा स्वाभाविक है कि उनकी तरफ अपने आप मेरे नैन घूम जाते हैं। तो आप हाथ खड़ा करोगे और आपको ऐसा लगता है कि हमारी बारी है, तो आप जोर से बोलोगे कि सर मैं बताता हूं, हम बताते हैं, तो हम आपसे पूछेंगे, ठीक है? हाँ, आप यूं मत सोचना कि गर्ल्स को ज्यादा पूछा जा रहा है। बताइए, कौन बताएगा? आप बताइए। ग्रीन, आपने पहले कोई क्वेश्चन का आंसर बताया? हाँ बताइए। राजस्थान पृथ्वी के किस क्षेत्र में स्थित है? कौन सा है? उत्तरी और राइट है। जोरदार तालियां। नेक्स्ट सर, उदयपुर नगर के आसपास विस्तृत पहाड़ियां कहलाती है? भाकर, गिरवा, पावे, खमेर। कौन बताएगा? आपने बहन जी पहले कोई क्वेश्चन आपने बताया है? हाँ, भाइयों में से कौन बताएगा? येलो, आपने नहीं बताया, बताइए। उदयपुर नगर के आसपास विस्तृत पहाड़ियां क्या कहलाती है? गिरवा, राइट है एकदम। जोरदार तालियां। तुम ही गगन के तारे गिनना अगर मगर को छोड़ के, तुम ही गगन के तारे गिनना अगर मगर को छोड़ के, सारे सपने रखो जेब में, सारे सपने रखो जेब में, रातें तोड़ मरोड़ के, रात जागनी है, रातें तोड़ मरोड़ के, जनगण मन सम्मान हमारा, वंदे मातरम जान है, हम तिरंगा करो घोषणा कि हम सारे ज्ञानपीठ संस्थान गतिमान है, ज्ञानपीठ संस्थान गतिमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला से पृथक करने वाली संवत्सर रेखा है? 15 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर। हाँ बहन जी आप बताओगे? हाँ, कितने? पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला कितनी करती है? 50 सेंटीमीटर। जोरदार तालियां और गिफ्ट लेते हुए नेक्स्ट, पश्चिमी मरुस्थलीय भूभाग से जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? यानी पश्चिमी मरुस्थल में, ग्रेट इंडियन डेजर्ट में टोटल कितना प्रतिशत राजस्थान में है? हाँ आप बताओ। 40%। जोरदार तालियां, राइट है। देखो आसमान में करोड़ों सितारे हैं मगर चांद हमें लुभाता है। आसमान में करोड़ों सितारे हैं मगर चांद हमें लुभाता है। क्यों? क्योंकि वो सूरज से ली गई उदार रोशनी हम तक भी क्या करता है? लुटाता है। और ये ज्ञानपीठ संस्थान आपसे लेता है, आप पे लुटाता है, समाज से लेता है, आपको लुटाता है। इसलिए ज्ञानपीठ संस्थान हमारा क्या है? दुलारा है और प्यारा है। राजस्थान प्रश्नमाला के अंतर्गत है, निम्न में से हमादा किसे कहते हैं? हमादा, बहनों की बेटियों की बारी है। हमादा, हाँ बिल्कुल, आप बताइए। पथरीला मरुस्थल। जोरदार तालियां। गिफ्ट देते हुए भी फोटो आना चाहिए। जो मुसीबत में मुस्कुरा दिया वो तो गुलाब बन गया, जो दूसरों के हक में जिया वो प्यार की किताब बन गया। वो आपका ज्ञानपीठ संस्थान क्या है? एक सने मोहब्बत की एक किताब है, क्योंकि ये आपके हौसला अफजाई के लिए एक शानदार आयोजन रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिलों की आकृति का सही जोड़ा नहीं है। जिलों की आकृति का सही जोड़ा नहीं है, यानी कौन सा जिला किस आकृति का है? ठीक है, सिक्कर प्याला नुमा है क्या? जैसलमेर आयताकार है क्या? चित्तौड़ घोड़े की नाल जैसा है क्या? अजमेर त्रिभुजाकार है क्या? हाँ आप बताओगे। वॉचमैन। हाँ बहन जी आप बता दो। जो गले में दुपट्टा है केजरीवाल की भांति, हाँ कौन सा? अजमेर, जैसलमेर आयताकार है। शाबाश, जोरदार तालियां। घर जाके पापा को कहना कि पापा आपकी फिक्र को मैं फक्र में बदलूंगी और मेहनत करूंगी। नेक्स्ट, असंगत चाटना है, यानी कौन सा गलत है, मेल नहीं खाता है। लाठी सीरीज जैसलमेर में है क्या? अकलवुड फॉसिल पार्क जैसलमेर में है क्या? टोडगढ़ जो चोटी है वो अजमेर में है क्या? और खड़ीन भीलवाड़ा में है क्या? आपने नहीं बताया। खड़ी हुई है, बताइए। खड़ीन भीलवाड़ा में नहीं है। खड़ीन कहां है?
जैसलमेर में अभी अभी तो बताया नहीं, बताया नहीं, बताया थोड़ी था, नहीं बताया। जोरदार तालियां। नेक्स्ट, ये शायद अपना अंतिम क्वेश्चन हो सकता है। निम्न में से सही को चुनिए। राजस्थान में 25 आंतरिक जिले हैं। पूर्वी राजस्थान संघ 25 मार्च 1948 को बना। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री मोहनलाल सुखाड़िया थे। रामायण में राजस्थान को आर्यावर्त कहा जाता था। निम्न में से सही को चुनिए। सही एक ही है क्या? आंतरिक जिले कितने हैं? पूर्वी राजस्थान संघ 25 मार्च 1948 को बना क्या? राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री, और राजस्थान को आर्यावर्त कहा जाता था। किन के हिस्से नहीं आया है? आपके हिस्से आया? खड़े होइए, बताइए। सही को चुनना है। जोरदार तालियां। नहीं, सही को नहीं, गलत, आपने गलत बताया। सॉरी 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 सॉरी। सही को चुनना है। मैं आप, हाँ, सही को चुनना है। अब तो दो ही रहे हैं यार। हाँ, इसका सही क्या है? हाँ, पूर्वी 25 मार्च 1949 को बना था। राजस्थान एकीकरण का दूसरा चरण का उद्घाटन 25 मार्च 1949 को। आंतरिक जिले तो 8 ही है, केवल आंतरिक जिले 8 है। आर्यावर्त पूरे भारत को कहा जाता था। प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? हीरालाल शास्त्री। निर्वाचित कौन है? टीकाराम पालीवाल। आज जैसे अपने सचिन पायलट के मध्य और अशोक गहलोत के मध्य जो लड़ाई हो रही है ना, ये लड़ाई प्रथम, चालू रखना सर, प्रथम निर्वाचन में भी थी। प्रथम निर्वाचन के अंदर टीकाराम पालीवाल को जयनारायण व्यास ने चुनौती दी। जयनारायण व्यास दोनों जगह से चुनाव हार गए थे, जालोर से और जोधपुर से। जो जालोर 20 से लड़े थे वो, और टीकाराम पालीवाल 2 जगह से चुनाव लड़े थे, मलार नचोड़ से, जो सवाईमाधोपुर में पड़ता है, और वो दोनों जगह से चुनाव जीते थे टीकाराम पालीवाल। अब सारे नेता हार गए ना, तो एक कमजोर को बनाया गया, और टीकाराम पालीवाल को जयनारायण व्यास ने किशनगढ़ की सीट खाली करके चुनौती दी कि मैं क्यों नहीं। और उसके बाद में मोहनलाल सुखाड़िया ने जयनारायण व्यास को कहा कि अब तेरी छुट्टी है। और इस प्रकार आज जैसी लड़ाई है ना, पहले मुख्यमंत्री थे टीकाराम पालीवाल, और जयनारायण व्यास के कार्यकाल में टीकाराम पालीवाल उप मुख्यमंत्री बने। जैसे अशोक गहलोत के कार्यकाल में सचिन पायलट उप मुख्यमंत्री बने। ये है ना सत्ता की ऐसे ताबड़तोड़, ये मारकाट पहले से चली आ रही है, कोई आज से नहीं है। राजा महाराजाओं के पहले भी ऐसे था कि बाप को बेटा लुटका देता था। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार ज्ञानपीठ संस्थान के लिए जोरदार तालियां। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए। ठीक है, और अपना सुधार संसार की सबसे बड़ी सेवा है। धन्यवाद सर।